Hello children, I am your senior KG ma'am. Today I will teach you Hindi letter E. Children, क्या आपको पता है कि स्वर कितने होते हैं? Very good. 13 स्वर होते हैं। बच्चों, पिछली वीडियो में हमने अ और आ के बारे में पढ़ा था। इस वीडियो में हम ई के बारे में पढ़ेंगे और देखेंगे कि ई कैसे लिखते हैं। So, let us start learning E. How to write the letter E? Begin with a small standing line like this. And continue to draw like English alphabet S, like this. And at the end finish with a loop as shown here, like this. Finally, draw a sleeping line on the top like this. Very good. This is a letter E. इस वीडियो में हमने सीखा E कैसे लिखते हैं और अब हम सीखेंगे E से कौन कौन से शब्द बनते हैं। बच्चों, ये है E और आप ये एरो देखिए और नंबर्स देखिए और ई बनाने की प्रैक्टिस कीजिए। अब हम सीखेंगे ई से कौन कौन से शब्द बनते हैं। ई से इमली, ई से इंजन। वेरी गुड। आफ्टर रिपीट विथ मी। ई से इंजन। गुड। ई से इमरती। वेरी गुड। रिपीट विथ मी। ई से इमरती। ई से इलायची। वेरी गुड। आफ्टर रिपीट विथ मी। ई से इलायची। इलायची। वेरी गुड। Children, I hope you all are safe and fine. Children, complete your worksheet and send it to our school WhatsApp number.